अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? सब इंशाल्लाह ताला खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और चले मैं आज आपके साथ एक बहुत ही अपनी मज़े की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसको हम रोज़ नहीं बनाते, कभी कभी बनाते हैं, लेकिन जब भी बनाते हैं रच के खाते हैं, दिल से खाते हैं। तो आज मैं आपके लिए बना रही हूँ चने की दाल का हलवा। तो बहुत सिंपल सी रेसिपी है, इंग्रेडिएंट्स भी बहुत कम है और बहुत आसानी से बन जाता है। तो पता नहीं हम लोग रोज इसको हलवा क्यों नहीं बनाते, हम क्यों शब रात का और दूसरी चीज़ों का इंतजार करते हैं कि जो वो आएंगे तो फिर हम वाले का हलवा बनाएंगे चने की दाल का। तो चले फिर अब मैं इसको आपके साथ स्टार्ट कर रही हूँ। बहुत मज़े का बनेगा, ज़रूर बनाइएगा। मैं आपको बताती हूँ मैंने इसमें क्या इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। तो मैंने से 1.5 कप जो है ये दाल ली है, चने की दाल। इसको मैंने सोक कर लिया था रात को और ये बिल्कुल रेडी है। और इसके साथ मैंने लिए हैं पिस्ते बादाम, जो है मैंने तकरीबन आधा कप मेरे पास पिस्ते बादाम है, जिनको मैंने स्लाइस कर लिया है। इनको भी मैंने सोक करके स्लाइस कर लिया है। ये मेरे पास 2 कप जो है ये दूध है, होल मिल्क मैंने लिया है। अगर आप लो फैट लेना चाहते हैं तो लो फैट ले लें, सब टू यू। ये मैंने लिया है 1.5 कप मेरे पास शुगर है और 1.5 कप मेरे पास जो है घी है और 10 से 12 मेरे पास इलायचियाँ हैं। इनको मैंने क्रैक कर लिया है 2-3 को। चलें फिर अपनी कुकिंग स्टार्ट करते हैं। चलें, हमारा जो पैन है वो गर्म हो गया है। अब मैं इसमें दूध डाल रही हूँ। इसके बाद हम इसमें अपनी दाल जो है वो ऐड कर देंगे। दाल जो हमारी चली गई, अब इसको हम तकरीबन कवर करके, पहले मैं इसको मीडियम हीट पे रखूँगी। पहले हम इसको अनकवर करके बॉइलिंग पॉइंट तक करेंगे। इसके बाद हम इसको फिर बिटवीन मीडियम एंड लो हीट पे कर देंगे। उसके बाद जब ये हो जाएगी तो आप इसको इसके अंदर इतना दूध छोड़िएगा कि आपको आराम से इसको ब्लेंडिंग में आपके आसानी रहे और दाल भी गल जाए। तो फिर हम इसको ब्लेंड करके इसको मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम जो अपना थर्ड प्रोसेस शुरू करेंगे। चले मैं आपसे फिर 20 से 25 मिनट में मिलती हूँ। ये देखिए बिल्कुल पिस गई है। इस फॉर्म में आपकी जो है दाल होनी चाहिए। ये दूध के साथ हो गई है। अब मैं इसको पीस लूँगी, फिर हम इसको बाकी जो इसका प्रोसेस है वो शुरू करेंगे। मैंने पैन में घी डाल दिया है। घी थोड़ा गर्म हो जाएगा फिर मैं इसमें इलायची डाल दूँगी अपनी। इसमें इलायची डाल दी। चलिए मैं इसमें दाल डाल दूँ। ये सारा घी जो आपको नज़र आ रहा है ना, सारा का सारा जो है इसमें अब्जॉर्ब हो जाएगा। दाल जो है सारे घी को जो है पी लेगी। ये देखें इस तरह से इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया, लेकिन अभी भी इसमें चीनी डालने का भी टाइम नहीं आया है। तो मैं इसको थोड़ी देर और पकाऊंगी। इसके बाद में इसमें चीनी ऐड कर देंगे। अब मैं इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ, जो मेरे पास 1.5 कप थी। चीनी हमारी इसमें चली गई। देखिए आपने इसका कलर काफ़ी चेंज हो गया है। अब असल जो इसकी भुनाई है वो चीनी डालने के बाद शुरू होती है। तो चीनी हमारी चली गई इसके अंदर, अभी मेल्ट होगी फिर मैं इसको दोबारा, लेकिन मैंने इसको 1 मिनट के लिए भी छोड़ा नहीं है, वरना में ये जल जाएगा। चलें, इस कंसिस्टेंसी पे जो हलवा आ गया हमारा, ये बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसको जो है वो ट्रे में डाल के ठंडा करने लगी रखती हूँ। आपको मैं दिखा रही हूँ।
देखिए मैंने इनमें दोनों में डाल दिया है क्योंकि हलवा हमारा थोड़ा ज़्यादा है तो एक पैन में नहीं आता मेरे पास इतनी बड़ी, इतना बड़ा जो मेरे पास पैन नहीं था तो मैंने इनको 2 में कर दिया है। अब हम इसको जो है पहले हम फ्लैट करेंगे उससे स्पैचुला से। मैंने इसको ऑलरेडी ग्रीस कर दिया है अपना जो ट्रे है इसको, तो थोड़ा ठंडा करके फिर हम इसके अंदर बाज़ लोग इसमें किशमिश भी डालते हैं, आप चाहें तो किशमिश डाल दें। तो मैं थोड़ा सा इसके अंदर 2 कतरे जो हैं मैं केवड़े के डाल रही हूँ। इसको ही मैं ऐसे कर लूँ। कितना देखें ज़बरदस्त बना है। फ्लैट आपके पास कोई स्पून या कोई स्पैचुला वगैरह फ्लैट में हो तो उससे करिएगा तो अच्छा सा इवनली वो हो जाएगा। चलिए मैं इसके अंदर अब पिस्ते बादाम अपने ऐड कर रही हूँ। तो हमने पिस्ते बादाम अपने ऐड कर दिए इसके अंदर पिस्ते बादाम। तो इसको चलिए मैंने हलवे को डिश आउट कर लिया है, बहुत मज़े का बना है और शक्ल भी बहुत प्यारी है। तो इसको मैं ट्राई करती हूँ, छोटा सा पीस लेके मैं आपको बताती हूँ टेस्ट करके कैसा बना है। बहुत ही ज़बरदस्त, यकीन करिए मेरा फेवरेट हलवा है। ये जब भी बनता है मैं इसे बहुत शौक से खाती हूँ, लेकिन जब बनाने में काहली आती है। चलिए फिर आप इसको बनाइएगा और इसका मुझे फीडबैक प्लीज़ ज़रूर दीजिएगा कि आपका कैसा बना। और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना, लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए इंशाल्लाह फिर नई रेसिपी के साथ, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी के साथ आपसे नेक्स्ट टाइम मुलाकात होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।